हमीरपुर जिले में इस बार की भारी बारिश से कृषि विभाग और किसानों को भी करोड़ों का नुकसान हुआ है। करीब 15 करोड़ की फसलें बर्बाद हो गई हैं, जमीन पूरी तरह से खराब हो गई है और कई जगहों पर भूस्खलन भी हुआ है। इस बारिश में सब्जियों की सभी फसलें तकरीबन 100% बर्बाद हो गई हैं। टमाटर, मक्की और अन्य फसलों को भी इस बारिश ने नुकसान पहुंचाया है। हमीरपुर जिले के किसानों को इस मुश्किल समय में सरकार से सहायता की आवश्यकता है। उनका हस्बैंड किया तो उसमें भी जो लॉसेस है इसमें बड़े हैं, तो उसका जो हमारी लैंड वॉश हो गई है, जिसे मिट्टी आ गई है, तो उसका लॉस जो है 202 करोड़ 86 लाख पहुँचा। और टोटल मैं नहीं बताऊँ जिले का, तो जिले का ये फिगर आज पहुँच गया 836 लाख, 8 करोड़ 26 लाख। तो इस तरह लॉसेज जो है जिले में आ गए। और इसकी जो हमने पूरी जो रिपोर्ट है वो अपने मुख्यालय शिमला में हमने प्रस्तुत कर दी है, और जो हमारा DDMA का पोर्टल है उसमें हमने ये फिगर्स डाल दी है। और जैसा कि सर आपको ज्ञात ही है कि पूरे देश में इस बार अन टाइम में जो बारिशें पहले भी हुई और इस मानसून में भी इकट्ठी बारिश हो गई, तो काफ़ी नुकसान इसमें ज़िले में इसमें पहुंचा है। तो इसके पीछे हमने जिला भर में 8 टीमें यहाँ पे गठित थी कि जो जितने हमारी 248 जो टोटल पंचायतें हैं वहाँ न कि वो विजिट करें और जो इसका नुकसान का जो आकलन है उसके बारे में एक रिपोर्ट यहाँ पे प्रस्तुत करें। तो इसमें हमने हमारे जो भू संरक्षण अधिकारी हैं, हमारे जो ब्लॉक में जो SMS हैं, हमारी जो आत्मा की टीम के स्टाफ हैं, और डिप्टी डायरेक्टर ऑफिस से जो हमारे डिस्ट्रिक्ट एग्रीकल्चर ऑफिसर है, जिला कृषि अधिकारी हैं, तो उनके अंडर हमने यहाँ टीमें गठित की थी जिन्होंने पूरी पंचायतों को 4 दिन में विजिट। तो हमने एक ये पाया कि जो विजिट में 248 में से जो टोटल जो नुकसान हमें देखा गया, तो मक्की में जो है जो हमारा जो टोटल एरिया है वो 29,250 है। तो उसमें जो नुकसान है वो 12,360 एरिया जो है उसमें अफेक्टेड पाया गया है। और इसमें एक हमारा एक आंकड़ा होता है जिसको हम कहते हैं 33% से कम है, 33% से ज़्यादा है। तो 33% जो कम है उसमें 12,360 हेक्टेयर एरिया इसमें नुकसान हुआ है। और जो मॉनिटरी लॉस है इसमें तो वो 370 लाख के करीब ये बनता है, 375 लाख बना है। इसके अलावा जो सब्जी है, तो सब्जियाँ आप देखेंगे जब इतनी ज़्यादा बारिश होगी तो सब्जियाँ जो हमारी वो पूरी बीमारी से ग्रस्त हो चुकी हैं, काली पड़ गई हैं। टमाटर थे वो टमाटर की खेत साले पड़ गई हैं, टमाटर सब चुके थे। और जो हमारी कद्दू वर्गीय सब्जियाँ थी उनमें भी काफ़ी नुकसान पाया गया है। तो 2600 हेक्टेयर हमारा सोन है और 2600 हेक्टेयर ही हमारा जो एरिया अफेक्ट हो चुका है, और इसमें मोर देन 30% लॉस है। ये पूरी सब्जियाँ जो है उस तकरीबन में देखा थी बर्बाद होने की तरह हमने, क्योंकि बारिश हुई लगातार, तो एक जब किसान कर रहे हैं उसका भी कोई असर नहीं पाया। तो इसमें भी जो हमारा टोटल लॉस है वो 156 लाख का 155 लाख का आया है। और ज़िले का जो टोटल लॉस मैं बताऊँ आपको जो फसलों का, तो वो लगभग 5,45,000 5 करोड़ 39 लाख का है, 5 करोड़ 39 लाख का। और इसके अलावा जो फसल के अलावा जो लॉस है वो हुआ है कि कुछ ज़मीनें हमारी बह गई हैं, कुछ डंगे बह गए हैं, तो कई जगह क्या खेतों में क्या थी मिट्टी रेत आ गई, जो हमारे नदी के किनारे जो पंचायतें थी जैसे सुजानपुर ब्लॉक है, उस थोड़ी सी ब्लॉक में कुछ ऐसे पाया गया, तो रेत ने पूरी की पूरी फसल जो है वो दबा दी।